ये तो बस शुरुआत है, आगे आगे देखो घिसता है क्या। नई कहावत मैंने बनाई है। तो यहाँ पे मेरे पास सैंडिंग डिस्क है 60 नंबर वाली, और आज के इस वीडियो में हम लोग इस सैंडिंग डिस्क की मदद से अलग अलग चीज़ों की वाट लगाने वाले हैं, फ्रिक्शन से उनको तबाह करने वाले हैं। तो बहुत मज़ा आएगा। तो यहाँ पे हम लोग सिंपली एंगल ग्राइंडर के सामने चीज़ें ले जाएंगे और चीज़ों का टाइम लैप्स देखेंगे। यहाँ पे मैं टोटल 10 चीज़ों को बर्बाद करने वाला हूँ फ्रिक्शन की मदद से, वो भी एकदम अल्टीमेट लेवल की। तो चलिए बारी बारी से चीज़ों को घिसना शुरू करते हैं। सबसे पहले यहाँ पे जाएगा एक टूथ ब्रश। तो दोस्तों यहाँ पे इतना ज़्यादा फ्रिक्शन था कि देख लो हमारा जो प्लास्टिक है ना, वो केवल घिसने भर से पिघल गया, हीट हो गया पूरा, और हीट होके पिघल गया। ये तो बस टूथ ब्रश था, आगे देखो और भी चीज़ें हैं। यहाँ पे मेरे पास एक क्ले है कोरियस ब्रांड का। और यहाँ पे भी फ्रिक्शन की वजह से जनरेट हुई हीट के कारण जो क्ले है घिसने की बजाय मेल्ट हो गया। देख के लग रहा है कि यहाँ पे मेल्ट हुआ है क्ले। अब बारी है क्रेयॉन्स की। वैक्स क्रेयॉन्स हैं। और क्रेयॉन्स के साथ भी सेम हुआ, ये घिसने के बजाय घिसे तो है लेकिन साथ में हीट की वजह से पिघले भी हैं। अब बारी है पेंसिल की। देखते हैं इसके साथ कैसा बिहेव होता है। तो पेंसिल तो देख लो, बताने की जरूरत है ही नहीं। अब बिस्किट्स के साथ। अब ये है एक रबड़, कार वाली रबड़ इरेजर। तो रबड़ भी घिस गई। अब एक जंपर बॉल, देखते हैं ये घिसती है, पिघलती है या फिर उड़ जाती है। ये बहुत ही डेंजरस था। अब इस कार के साथ भी ट्राई करके देख ही लेते हैं क्या होता है इसका। तो यहाँ पे कार इतनी आसानी से नहीं घिस रही है, उल्टा हीट हो गई है। आप लोग देख लो धुआं भी निकल रहा है। ये है ग्लू स्टिक्स। तो ग्लू स्टिक भी मेल्ट हो गई फ्रिक्शन की वजह से। अब लाइटर के साथ इसमें गैस भी भरी हुई है।
गैस कब निकल गई पता ही नहीं चला। तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन भी दबा देना।